Bismillah wa shaitan wa jim, bismillah ar-Rahman ar-Rahim. This time our lecture is on integration exercise 3.4. So before moving towards exercise 3.4, we have to take note of some things. So please note down these things. I will tell you where to use this. Note the word I late. That is I L A T E. I stands for inverse. Logarithmic. Arithmetic, trigonometric, exponential. Our topic is integration, and the word is ilate. What is the relation between this word ilate and integration? You know that integration sign is this u dot v dot dx. U means the first function and v means the second function. In the early integration, you have read that you are only having one type of function. Either it was inverse, either it was logarithmic, either it was arithmetic, either it was trigonometric, either it was exponential. But this time, in exercise 3.4 and moreover in the upcoming exercises, you will get two functions. They will be different, but for every this type of question, you have to follow this order. If let me give you the example. If the function is, this function is inverse and this function is logarithmic, so what you have to do, how this integration will be done? Keep in mind that agar pehla function aapke paas inverse hai, dusra logarithmic hai, to aapko kis tarah integration karni hai? Aapko पहले फंक्शन को डेरिवेटिव के लिए चूज कर लेना है और दूसरे को इंटीग्रेशन के लिए. u फॉर डेरिवेटिव एंड v फॉर इंटीग्रेशन. u इज द फर्स्ट फंक्शन एंड v इज द लॉगरिथमिक. इन एंड आई हैव टेकन द केस दैट u इज अरिथमेटिक एंड v इज लॉगरिथमिक. अगर मैं कह देता v इनवर्स है और u लॉगरिथमिक है, तो आप v का डेरिवेटिव लेते और u की इंटीग्रेशन करते. अब इसका इंटीग्रेशन लेने के बाद इसको आपने कैसे लिखना है? u को ऐसे ही लिखें, v की इंटीग्रेशन करके लिख दें, माइनस इंटीग्रेशन का साइन और डेरिवेटिव लिया हुआ लिखें और या उसके बाद आप इसकी इंटीग्रेशन करके भी लिखेंगे. डन. यानी कि आप लिख सकते हैं u इंटीग्रेशन ऑफ v माइनस u डैश इंटीग्रेशन ऑफ v. इस चीज की प्रैक्टिस फर्दर क्वेश्चंस में भी आपको मैं कराता हूं. फर्स्ट फंक्शन, इनमें से इस ऑर्डर में आप देखेंगे फंक्शन को. जो पहले फंक्शन आएगा उसको डेरिवेटिवली चूज करेंगे और सेकंड फंक्शन को इंटीग्रेशन के लिए. नाउ मूव टुवर्ड्स एक्सरसाइज.
Here's the question one. In part number one. The question is, x sine x dx with respect to ये dx represent करते हैं जिसके respect से आपने integration करनी है. तो अगर islet को follow किया जाए inverse logarithmic arithmetic trigonometric तो पहले कौन सा function है आपके पास arithmetic है I L A फिर T है trigonometric तो आप x को किसके लिए choose करेंगे derivative के लिए और sin x को integration के लिए x का डे x को ऐसे ही sin x की इंटीग्रेशन माइनस cos x माइनस इंटीग्रेशन का sin इसका डेरिवेटिव लिया हुआ लिखना है आप x का डेरिवेटिव 1 और sin x की इंटीग्रेशन हुई माइनस cos x और dx माइनस x cos x minus ये वाला minus bar plus और फिर cos x और ये dx minus x cos x plus cos x की integration sin x and when you will remove the integration sign you will also get some constant that is plus c. Now before moving towards the next questions, I have the same type of question for you. You must follow the examples too for your board papers. Example 1, page number 138. Find integration x cos x same arithmetic and then trigonometric same order will be followed as in the question 1 of exercise 3.1 question 1 part 1 dwara aap x ko bar likhenge aise cos x ki integration sin x minus integration ka sin x ka derivative 1 sin x cos x की इंटीग्रेशन sin x और ये आपकी dx x sin x minus sin ये 1 बार आ जाएगा sin x की इंटीग्रेशन minus cos x plus c x sin x plus cos x plus c ये आपकी इंटीग्रेशन होगी इसके बाद एक और एग्जांपल सेम पेज एग्जांपल 2 पेज नंबर 139 फाइंड x और ex dx इसके अंदर आके पहले islet ये आखिर पे आता है तो एक्सपोनेंशियल फंक्शन है और ये आपका अरिथमेटिक है तो x को हम
इंटीग्रेशन के लिए चूज, एक्स को हम डेरिवेटिव के लिए चूज करेंगे और इसको हम इंटीग्रेशन के लिए। इसको सॉल्व करते बाद एक्स ऐसे ही, ई एक्स की इंटीग्रेशन ई एक्स ही होती है, अगर इसके साथ 2x हो तो हम डिवाइड बाई 2 भी करते हैं, यानी कि अगर ई की पावर 2 इस तरह होता तो फिर हम ई की 2x और डिवाइडेड बाई 2 भी कर लेते हैं। खैर अभी आपके पास ऐसा कोई केस नहीं है। माइनस इंटीग्रेशन साइन, एक्स का डेरिवेटिव 1, ई एक्स की इंटीग्रेशन ई एक्स और ये डी एक्स, फिर एक्स ई की पावर एक्स माइनस इंटीग्रेशन ऑफ ई एक्स अगेन माइनस ई एक्स प्लस सी, एक्स ई एक्स माइनस ई एक्स प्लस सी, दिस इज योर इंटीग्रेशन ऑफ दिस पार्ट। इससे आगे मूव फॉरवर्ड करेंगे, अब हम पार्ट नंबर 2 की तरफ जाएंगे। नेचुरल लॉग ऑफ एक्स की इंटीग्रेशन, इफ यू हैव नथिंग देयर यू कैन टेक योर सेल्फ 1 डॉट नेचुरल लॉग ऑफ एक्स, और 1 किधर जाएगा, आई लेट में इनवर्स लॉगरिथमिक और फिर अरिथमेटिक और फिर एक्सपोनेंशियल वगैरह आता है। अगर आप 1 को आप कंसीडर कर सकते हैं एक्स की पावर 0, ये कौन सा अरिथमेटिक है, एनीथिंग दैट कंटेन्स द पावर 0 इज इक्वल टू 1, सो दैट 1 विल बी योर अरिथमेटिक। सो आई लेट के अंदर लॉगरिथमिक पहले आता है, हम इसको डेरिवेटिव के लिए चूज करेंगे और 1 इज योर अरिथमेटिक, सो इट विल बी चूज फॉर इंटीग्रेशन। सो 1 इसके अंदर डेरिवेटिव नेचुरल लॉग ऑफ एक्स, इसको ऐसे ही 1 की इंटीग्रेशन एक्स, हम पहले भी कर चुके हैं, माइनस इंटीग्रेशन का साइन डेरिवेटिव नेचुरल लॉग ऑफ एक्स का 1 ओवर एक्स और एक्स की इंटीग्रेशन एक्स और ये डी एक्स, एक्स इंटू नेचुरल लॉग ऑफ एक्स माइनस एक्स एक्स कट जाएगा, 1 की इंटीग्रेशन अगेन एक्स और ये प्लस सी, एक्स इंटू नेचुरल लॉग ऑफ एक्स माइनस एक्स प्लस सी। इसके बाद पार्ट नंबर 3, आई एम रेजिंग दिस, सो यू विल चूज नेचुरल लॉग ऑफ एक्स फॉर डेरिवेटिव एंड एक्स फॉर इंटीग्रेशन, एक्स की इंटीग्रेशन एक्स स्क्वायर बाय 2 इन ऑर्डर दैट एक्स की इंटीग्रेशन इज इक्वल टू एक्स 1 + 1 और 1 + 1 इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर बाय 2। आगे ये चीजें मैं नहीं बताऊंगा बिकॉज यू नो एंड यू हैव डन वेल इन द प्रीवियस एक्सरसाइज फॉर दीज थिंग्स, हम थोड़ा सा डायरेक्ट चलेंगे। सो माइनस इंटीग्रेशन का साइन नेचुरल लॉग ऑफ एक्स का डेरिवेटिव 1 ओवर एक्स और ये आपका एक्स स्क्वायर बाय 2, उसके बाद ये डी एक्स, नेचुरल लॉग ऑफ एक्स एक्स स्क्वायर बाय 2 माइनस ये एक्स इस एक्स से कट जाएगा, 1 ओवर 2 बाहर आ जाएगा, एक्स डॉट डी एक्स इज इक्वल टू नेचुरल लॉग ऑफ एक्स एक्स स्क्वायर बाय 2 माइनस 1 ओवर 2 और ये भी आपके पास एक्स स्क्वायर बाय 2 प्लस सी। इसके अंदर से आप 1 ओवर 2 एक्स स्क्वायर कॉमन ले सकते हैं तो आपके पास बाकी रह जाएगा नेचुरल लॉग ऑफ एक्स और माइनस 1 ओवर 2
लस्सी, यही आपका जवाब है। इसके बाद हम पार्ट नंबर 4 देखेंगे। एक्स स्क्वायर इनटू नेचुरल लॉग ऑफ एक्स, सेम तरह से आप नेचुरल लॉग ऑफ एक्स को डेरिवेटिव के लिए चूज करेंगे और इसको आप इंटीग्रेशन के लिए चूज करेंगे, और ये एक्स की जगह बस एक्स स्क्वायर है और आप इसको करते जाएंगे। पांचवा पार्ट है, उसके अंदर एक्स क्यूब और नेचुरल लॉग ऑफ एक्स है और डी एक्स भी यहाँ पर आएगा क्वेश्चन में। सेम आप नेचुरल लॉग ऑफ एक्स को डेरिवेटिव के लिए और एक्स क्यूब को आप इंटीग्रेशन के लिए चूज करेंगे। इसके बाद पार्ट नंबर 6 है, वो भी सेम इसी तरह, एक्स की पावर 4 और नेचुरल लॉग ऑफ एक्स। तो इसको डेरिवेटिव के लिए और इसको इंटीग्रेशन के लिए। इसके बाद एक एग्जांपल 4 है, पेज नंबर 139, उसको भी क्वेश्चन देख आ जाता हूँ। एक्स की पावर 5 नेचुरल लॉग ऑफ एक्स डी ए, इसको डेरिवेटिव के लिए, इसको इंटीग्रेशन के लिए और सॉल्व कर देंगे। इसके बाद एग्जांपल नंबर 3, वो मैं आपको करवाऊंगा बिकॉज दैट वाज डिफरेंट फ्रॉम दिस क्वेश्चंस। एग्जाम्पल 3 पेज नंबर 139, क्वेश्चन इज इवेल्युएट एक्स टेंजेंट स्क्वायर एक्स डी एक्स। तो बिफोर मूविंग टू अदर साइड वी विल फर्स्ट इवेल्युएट दिस। टेंजेंट स्क्वायर एक्स को आप लिख सकते हैं सीकेंट स्क्वायर एक्स माइनस 1, बिकॉज यू नो दैट 1 प्लस सीकेंट स्क्वायर एक्स इज इक्वल टू, सॉरी 1 प्लस टेंजेंट स्क्वायर एक्स इज इक्वल टू सीकेंट स्क्वायर एक्स। तो टेंजेंट स्क्वायर एक्स इसके बराबर हो जाएगा सीकेंट स्क्वायर एक्स माइनस 1। इसके बाद इसको और इवेल्युएट करेंगे, एक्स इंटू सीकेंट स्क्वायर एक्स माइनस एक्स डी एक्स। अब इस वाली इंटीग्रेशन को ऐसे लिखने, एक्स इंटू सीकेंट स्क्वायर एक्स माइनस इंटीग्रेशन ऑफ एक्स डी एक्स। ये बाय पार्ट्स इंटीग्रेशन में आएगी, इसकी सिंपल इंटीग्रेशन हो जाएगी। तो हम करते हैं एक्स, अच्छा इसके अंदर से आप आई लेट को यूज करते हुए देखेंगे कि आप आई एल ए अरिथमेटिक पहले आता है, सो आप इसको डेरिवेटिव के लिए चूज करेंगे। डेरिवेटिव के लिए ऐसे ही सेकंड स्केल की इंटीग्रेशन टेंजेंट एक्स माइनस इंटीग्रेशन का साइन, एक्स का डेरिवेटिव 1 और सेकंड स्क्वायर की इंटीग्रेशन टेंजेंट एक्स और ये फिर डी एक्स माइनस। अब ये वाली जो इंटीग्रेशन है इसको हम करने जा रहे हैं
ये एक्स की इंटीग्रेशन एक्स स्क्वायर बाय टू, इस तरह की इंटीग्रेशन ये यहां तक है और इस तरह की इंटीग्रेशन यहां तक है। नाउ मूव ऑन टू नेक्स्ट पार्ट, नेक्स्ट स्टेप, एक्स इंटू टेंजेंट एक्स माइनस टेंजेंट एक्स की इंटीग्रेशन टेंजेंट एक्स की इंटीग्रेशन होती है माइनस पॉजिटिव नेचुरल लॉग ऑफ कॉस एक्स। टेंजेंट एक्स की इंटीग्रेशन दो होती है, माइनस नेचुरल लॉग ऑफ सिकेंड एक्स प्लस सी और नेचुरल लॉग ऑफ कॉस एक्स प्लस सी। हम इस क्वेश्चन में इसको यूज कर रहे हैं, नेचुरल लॉग ऑफ कॉस एक्स प्लस सी। सो नेचुरल लॉग ऑफ कॉस एक्स और ये माइनस एक्स स्क्वायर बाय टू प्लस सी, क्योंकि आपकी इंटीग्रेशन खत्म हो गई है। मैं आपको ये भी बता सकता हूँ कि ये किस तरह आता है, इस पार्ट के बाद बताता हूँ कि अभी मैंने नेचुरल ऑफ और लॉग ऑफ टेंजेंट एक्स की दो इंटीग्रेशंस लिखी हैं। मैंने पहली लिखी थी माइनस नेचुरल लॉग ऑफ सीकेंट एक्स प्लस सी, आप माइनस में जो सीकेंट एक्स को लिख सकते हैं वन ओवर कोस एक्स प्लस सी, फिर आप माइनस नेचुरल लॉग ऑफ कोस एक्स को लिख सकते हैं वन ओवर कोस एक्स को माइनस वन। नेचुरल लॉग क्या कहते हैं, लॉग की एक प्रॉपर्टी के पावर शुरू में आ सकती है माइनस इंटू माइनस वन नेचुरल लॉग ऑफ कोस एक्स प्लस सी, और ये प्लस का वन हो जाएगा और ये नेचुरल लॉग ऑफ कोस एक्स प्लस सी। ये बताते हैं, मैंने पहले भी बताया है ताकि जो दोबारा अभी देख रहे हैं न्यू व्यूअर्स हैं उनको क्लियर करने के लिए। पार्ट नंबर 7 की तरफ जा रहे हैं, इंटीग्रेशन ऑफ टेंजेंट इनवर्स एक्स। जब भी कुछ ना लगा हो तो मैंने आपको बताया था वन डॉट टेंजेंट इनवर्स एक्स, आई लेट के अंदर इनवर्स पहले आता है, तो इसको आप डेरिवेटिव करी, इसको इंटीग्रेशन करी, टेंजेंट इनवर्स ऐसे ही और एक्स की इंटीग्रेशन माइनस इंटीग्रेशन का साइन, टेंजेंट इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव वन ओवर वन प्लस एक्स स्क्वायर और एक्स की वन की इंटीग्रेशन एक्स और ये डी एक्स, एक्स इंटू टेंजेंट इनवर्स एक्स। अच्छा, अब आपने करनी है इसकी इंटीग्रेशन, तो इसकी इंटीग्रेशन करने के लिए आपको देखना है कि मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ वन प्लस एक्स स्क्वायर की पावर माइनस वन, यानी कि आप इस चीज के साथ नेचुरल लॉग भी लगा सकते हैं इंटीग्रेशन करते वक्त, पर फर्क क्या है कि जो चीज अंदर मौजूद है पावर के उसका बाहर डेरिवेटिव होना चाहिए, तो
एक्स जगह का डेरिवेटिव 2x, वन का 0 प्लस एक्स जगह का 2x, तो आपके पास बाहर सिर्फ x पड़ा है, तो हम x को 2x बनाने के लिए 2 से मल्टीप्लाई भी करेंगे और डिवाइड भी। ये 2 से डिवाइड कर दिया, ये 2 से मल्टीप्लाई कर दिया, और 1 प्लस एक्स जगह डी एक्स, एक्स इंटू टेंजेंट इनवर्स एक्स माइनस 1/2 नेचुरल लॉग ऑफ। अब ये चीज़ एक नीचे पड़ी है, ऊपर उसका डेरिवेटिव पड़ा है, तो आप इसके अंदर नेचुरल लॉग लगा सकते हैं, नेचुरल लॉग 1 प्लस एक्स के प्लस सी। सो यही इसकी इंटीग्रेशन है। अब हम पार्ट नंबर 8 की तरफ जाएंगे। एक्स स्क्वायर और साइन एक्स, इसके अंदर आप एक्स स्क्वायर को डेरिवेटिव के लिए चूज करेंगे और साइन एक्स को इंटीग्रेशन के लिए। एक्स स्क्वायर ऐसे ही, साइन एक्स की इंटीग्रेशन माइनस कोज एक्स और माइनस एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव 2x, साइन एक्स की इंटीग्रेशन माइनस कोज एक्स और ये डी एक्स, माइनस एक्स स्क्वायर कोज एक्स माइनस माइनस प्लस 2x इंटू कोज एक्स और ये डी एक्स। अब दोबारा यहाँ पे दो फंक्शन है तो बाय पार्ट्स होगी, माइनस एक्स स्क्वायर कोज एक्स प्लस 2x ऐसे ही, कोज एक्स की इंटीग्रेशन साइन एक्स माइनस इंटीग्रेशन का साइन, एक्स का डेरिवेटिव 1, साइन एक्स की इंटीग्रेशन कोज एक्स और ये डी एक्स, माइनस एक्स स्क्वायर कोज एक्स प्लस 2x साइन एक्स माइनस 2 कोज एक्स की इंटीग्रेशन माइनस साइन एक्स। कोज एक्स की इंटीग्रेशन होती है, सॉरी यहाँ पर आपको कॉस एक्स की इंटीग्रेशन लेके लिखनी थी जो कि है साइन एक्स। अब साइन एक्स की इंटीग्रेशन माइनस कॉस एक्स, उसके बाद प्लस सी, माइनस एक्स के कॉस एक्स प्लस 2x साइन एक्स प्लस 2 कॉस एक्स प्लस सी। अब हम पार्ट नंबर 9 की तरफ जाएंगे। विच इज द लास्ट पार्ट ऑफ टुडेज वर्क, एक्स स्क्वायर इंटू टेंजेंट इनवर्स एक्स। आई लेट इनवर्स पहले आता है, तो टेंजेंट इनवर्स एक्स फॉर डेरिवेटिव एंड एक्स स्क्वायर फॉर इंटीग्रेशन। सो टेंजेंट इनवर्स एक्स को ऐसे लिखें, एक्स स्क्वायर इंटीग्रेशन एक्स क्यूब बाय 3 माइनस टेंजेंट इनवर्स एक्स की इंटीग्रेशन 1/1 प्लस एक्स स्क्वायर और एक्स क्यूब बाय 3 और डी एक्स, फिर एक्स क्यूब बाय 3 टेंजेंट इनवर्स एक्स माइनस 1/3 और इंटीग्रेशन एक्स क्यूब ओवर 1 प्लस एक्स स्क्वायर डी एक्स। अब आप इस चीज को एक्स क्यूब बाय 3 टेंजेंट इनवर्स एक्स माइनस 1/3
एक्स क्यूब और 1/x² को आप लिख सकते हैं। एक्स माइनस एक्स ओवर 1 + x² dx। अब मैं इस चीज को आपको सॉल्व करके भी दिखा सकता हूं, x माइनस एक्स ओवर ओवर 1 + x³, x इंटू 1 + x³ माइनस एक्स ओवर 1 + x³, x प्लस एक्स का 4 माइनस एक्स ओवर सॉरी 1 + x² और 1 + x² तो ये x x से कट जाएगा, बाद में आगे पीछे रह जाएगा x³/1 + x². इन छोटी छोटी चीजों को याद रख लीजिएगा, पेपर में आप आसानी से सॉल्व कर सकें। सो अब इसकी इंटीग्रेशन हमारे लिए आसान है, हम इसी को करेंगे, x³/3 टेंजेंट इनवर्स x माइनस 1/3 इंटीग्रेशन ऑफ एक्स माइनस माइनस प्लस 1/3 इंटीग्रेशन ऑफ एक्स ओवर 1 + x² का स्क्वायर। सो x³/3 टेंजेंट इनवर्स एक्स माइनस 1/3 x² / 2 + 1/3। अच्छा, इसके साथ वही हिसाब होता था जो पहले हुआ था, नीचे जो चीज है उसके ऊपर डेरिवेटिव होना चाहिए, तो 2 से मल्टीप्लाई भी और 2 से डिवाइड भी। सो x³/3 टेंजेंट इनवर्स एक्स माइनस 1/3 × 6 x² + 1/6 नेचुरल लॉग ऑफ 1 + x² + c। x³/3 टेंजेंट इनवर्स एक्स माइनस 1/6 x² + 1/6 नेचुरल लॉग ऑफ 1 + x² + c। ये आपकी इंटीग्रेशन हो गई है। पार्ट नंबर अगर 10 की बात की जाए तो उससे थोड़ा सा फर्क है, वो मैं आपको बता देता हूँ क्या है, बाकी कुछ इसी तरह से चलेगा। पार्ट नंबर 10 में x² नहीं है और आपके पास सिर्फ x है, और उसके अंदर आपको डायरेक्ट चलते जाना है। आगे जाके आपके पास कुछ इसकी कुछ इस तरह की फॉर्म जब आएगी, पिछले क्वेश्चन की तरह सॉल्व करते हुए, x² / 2 और टेंजेंट इनवर्स x माइनस 1/2 इंटीग्रेशन ऑफ x² / 1 + x². और dx, तो आप इसको इस तरह रिजोल्व करेंगे जैसे हमने पहले वाले क्वेश्चन लिखा था, x² / 2 टेंजेंट इनवर्स x माइनस 1/2 इंटीग्रेशन, इसकी जगह लिखेंगे 1 - 1/1 + x², और आगे आप इसको सॉल्व कर लीजिएगा, दैट विल बी इजी फॉर यू। एंड आज तक इतना ही, थैंक यू फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़।